अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरे चैनल टेक्निकल प्रॉब्लम्स एंड सॉल्यूशन में खुशामदीद। दोस्तों, मेरा नाम हसीब अहमद है और मैं आप लोगों को एसी, रेफ्रिजरेटर और वॉशिंग मशीन्स के जो आप लोगों को एरर्स का सामना करना पड़ता है उनका सॉल्यूशंस बताऊंगा। और इसके अलावा आपको अगर किसी भी किस्म की गाइडलाइन चाहिए हो तो मैं आप लोगों को वो भी देने के लिए तैयार हूँ। दोस्तों, आप लोगों के सामने जो वॉशिंग मशीन है ये हायर की वॉशिंग मशीन है, जिसका मॉडल नंबर है HWM 65728, HWM 857288। तो दोस्तों, मैं आज आप लोगों को जो मसला दरपेश आता है ज़्यादातर हायर की जो वॉशिंग मशीन है HWM 85-728, उसमें बाज़ दफ़ा ये होता है कि जो आपका स्पिन है वो वर्क नहीं कर रहा होता, जो वॉश है वो वर्क कर रही होती, सारा प्रोसेस ठीक ठाक हो रहा होता है, लेकिन जब स्पिन पे आता है तो स्पिन नहीं होती। तो इसका सॉल्यूशन मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि इसके लिए आप लोगों ने क्या करना है। सबसे पहले आप लोगों ने इसे डायरेक्टली चेक करना है। एक तो क्विक प्रोसेस के ज़रिए चेक करेंगे। दूसरा ये कि आप लोगों ने इसे डायरेक्टली चेक करना है। डायरेक्टली चेक करने के बाद अगर डायरेक्टली चलता है तो इसका मतलब है कि आपका जो स्पिनर है वो जो स्पिन में मोटर है वो ठीक है। और आपको जो चीज़ें बाद में चेक करनी वो आप लोगों ने इसका बोर्ड चेक करना है कि क्या इसके बोर्ड में इसके बोर्ड में तो नहीं फॉल्ट आ गया, या फिर इसके अलावा आप देख सकते हैं स्क्रीन में इसका सेंसर है। बाज़ दफ़ा ये होता है कि सारा कुछ सही हो रहा होता है, इसमें कॉइल भी ठीक होती है और इसके अलावा आपका बोर्ड भी ठीक होता है, लेकिन जो सेंसर है वो सेंसर ख़राब होता है और जिसकी वजह से वो स्पिन नहीं करता, बाकी सारा प्रोसेस मुकम्मल करता है। ये भी हायर की वॉशिंग मशीन थी, इसमें यही एरर आ रहा था कि इसका जो स्पिन है ये वर्क नहीं कर रहा था, और जो वॉश है वो भी चल रहा था, इनलेट वाल्व सारा कुछ ये वर्किंग कर रही थी, लेकिन इसमें सिर्फ यही प्रॉब्लम था कि स्पिन वर्क नहीं कर रहा था। तो मैंने क्या किया, इसका जो सेंसर है वो चेक किया है तो इसका सेंसर ख़राब था। मैंने सेंसर चेंज करके जब वॉशिंग मशीन को ऑन किया है तो वॉशिंग मशीन ने वर्क करना स्टार्ट कर दिया है।